दोस्तों तुम्हें एक मस्त चीज दिखाऊं, मजा आ जाएगा तुम लोगों को। ये तो मेरी बहन है, इसको क्या बोलूं भाई। ये तो बेकार। ये भी है, बट ये देखो भाई कितना कूल लग रहा है ना। डाइया भाई, ये सब मत देखो, ये मैं हटाऊंगा अभी, बट ये देखो एक बार। शीश। और ये क्या है बॉयज? ये एक लेजेंड पीसी है दोस्तों। वीडियो सून। यस सर। क्या क्रेजी लग रहा है ना।